गली क्रिकेट खेलने के बाद शाम को हमारा प्लान बनता है बाइक राइड पे जाने का। तो एक मेरी बाइक है एमटी और दूसरी बाइक है बुलेट क्लासिक। फिर हम लोग हनुमान जी के दर्शन करते हुए गुड़गांव की तरफ जाते हैं। यहाँ बाइक लवर्स के लिए एक थ्रॉटल श्रॉटल कैफे है जहाँ एक से एक बाइक खड़ी रहती है, जैसे हार्ले, घोस्ट राइडर वाली बाइक और भिंडी मास्टर वाला स्कूटर भी है। कुछ बाइक्स कैफे के अंदर है पर मेरी औकात के बाहर है, तो मैं अंदर नहीं जाता हूँ और बाहर से देखकर निकल जाते हैं। फिर बाइकों की अदला बदली होती है और मुझे बुलेट चलाने को मिलती है। रास्ते में सनसेट को देखते हुए चाय और मैगी खाते हैं और वापस घर आ जाते हैं। जल्दी कमेंट्स में बताओ कि आपके पास कौन सी बाइक है।